अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद आतिफ। हम बताएंगे कि चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। मैं इस वक्त इस लोकेशन पे मौजूद हूँ। ये शाह फैसल इंटरचेंज कहलाता है। आज मैं एक मोटो ब्लॉग बना के आपको शाह फैसल इंटरचेंज से कायदाबाद इंटरचेंज तक लेके जाऊँगा। मेरी कोशिश है इस दरम्यान में जितना भी डेवलपमेंट का काम हुआ हुआ है, जितनी प्रोग्रेस चल रही है, वो तमाम आपको इस मोटो ब्लॉग में दिखा सकूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। आप तमाम लोगों की सपोर्ट का बेहद शुक्रिया। मैं अपना मोटो ब्लॉग ऑन करने लगा हूँ। मैं आपको पहले बैक साइड के कुछ व्यू शूट आउट कर दूँ। ये सामने शाह फैसल इंटरचेंज और ये सामने शाह फैसल ब्रिज। ये सामने रास्ता शाह फैसल कॉलोनी की तरफ से आ रहा है और ये शाह फैसल इंटरचेंज है और ये सामने रास्ता वापस कुरंगी की तरफ को जा रहा है। मैं अपना मोटो ब्लॉग ऑन करूँगा और कोशिश करूँगा जो भी यहाँ पे डेवलपमेंट है, जो भी यहाँ की प्रोग्रेस है, वो आप लोगों को शो आउट कर सकूँ। इससे पहले भी मैंने मोटो ब्लॉग एक बनाया था और तमाम व्यूज़ मैंने आगे शूट किए थे।
मैं इस वक्त कायदाबाद इंटरचेंज के पास बिल्कुल पहुंचा हूं और ये सामने आपको रेल की पटरी की लाइन नज़र आ रही होगी और उससे आगे अगर मैं आपको दिखाऊं तो आगे कायदाबाद का ब्रिज भी आपको नज़र आ रहा होगा। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। आप तमाम लोगों की सपोर्ट का बेहद शुक्रिया।